अरुलिन बरिम् अल्लाक वरम वकू आप तमाम दोस्तों को आपके अपने यूट्यूब चैनल हिकमत और के में ख़ुश आम दोस्तों आज जो चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ ये फास्फोरस फ़र्स कैम करने और उसको बेशोल्ह बनाने का नुस्खा है काफ़ी लोगों का मैसेज आया होता है कि सर फास्फोरस को कैम करने का कोई अच्छा सा नुस्खा बताएं तो ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है आप इसको बनाएं फास्ट के तेल से लोग बहुत से काम लेते हैं अक्सर लोगों को इस तेल की बड़ी ज़रूरत होती है ये बहुत ही नयाब तेल होते हैं और मैं आपको ऐसी ज़बरदस्त चीज़ बता रहा हूँ कि आप ना थोड़ी सी देर में इसको बना लेंगे तो दोस्तों आपने करना क्या है अस्कंद लगोरी बूटी ले लेनी है एक किलो अच्छा उसकी बूटी जो लेनी है ना आपने पत्ते डंडी और उसका बीज सब कुछ साथ ही हो आपने वो पौधे लेने हैं जिसके साथ बीज ज़्यादा हो इन सब को इकट्ठा आपने हमाम दस्ते के अंदर कूट लें अच्छे से कूट कर इसका मुकत्तर पानी निकाल लें पानी निकाल कर इसको मुकत्तर कर लें अब इस मुकत्तर पानी को आपने क्या करना है एक शीशे की बोतल ले लेनी है आपने कम अज़ कम ना सवा किलो वाले लेनी है तो एक किलो पानी उसमें आपने शीशे की बोतल में डाल देना है और डालने के बाद आपने एक उस बोतल को क्या करना है रेत जंतर करना है रेत जंतर आपको कई बताया हूं फिर भी बता देता हूँ एक कढ़ाई ले लेनी है और उसमें तकरीबन एक किलो रेत डाल देनी है डालने के बाद उसमें बोतल खड़ी करके दो इंच ऊपर तलवे से तकरीबन दो इंच ऊपर हो और उसके मुंह तक आपने रेत से ढक देना है उसके बाद आपने नीचे से आग जला देनी है और आग जलते जलते पे जो पानी है वो खुश कर खुश्क होना शुरू हो जाएगा खुश्क होते होते मुकम्मल तौर पर वो पानी खुश्क कर देना है इसको खुश करने में ना आपने तकरीबन कम से कम 12 से 13 घंटे लगेंगे अब जो इसके अंदर जो फास्फोरस आपने डाली थी वो फास्फोरस आपने क्या करना है आपका तेल हो जाएगा इसके अंदर जो आपने पानी के अंदर फास्फोरस डाली है ना वो आपका तेल हो जाएगा ये तेल आपका सुर्ख होगा इस तेल का आपने काम क्या है असल काम ये होता है कि ये जितनी भी सूंढ चीज़ें बनती हैं ना आपकी उन सुंड चीज़ों को खोलता है तो जब आपने शीशे की बोतल में वो पानी डालना है तो उसी दौरान आपने फास्फोरस भी उसमें डाल देनी है और उसको आपने ढक कर बालू रेत के जरिए आपने उस पानी को खुश करना है तो उस खुश्क होने के दौरान जो आपकी फ़ास फ्रस है वो तेल हो जाएगी और इस तेल को आप सुण्ढ चीज़ों को जारी कर सकते हैं ये नायाब चीज़ है ये छोटे छोटे जो टोटकले होते हैं ना ये कोई नहीं बताता हल हो में होते होते काम के हैं लेकिन बताता कोई नहीं है तो आज के लिए बस इतना ही था फास्फोरस को कायम करने का कर उसका इन मिलेंगे अगली वीडियो में अगली वीडियो में मैं आपको बताऊँगा लर्ज़ा पारा जो हमने लर्जा पारा बनाया था अक्सरी पारा उससे आगे काम कैसे लेना है लर्ज़े पारे से वो शम्स में जाता है तो अगली वीडियो में वो वो नुस्खा बताऊँगा अब तक के लिए अपने भाई को दें इजाज़त अल्लाह हाफिज़